भगवान मेरे सारे खिलौना चोरी हो गए। आओ ले जाओ खेलने, कितने ढेर सारे खिलौना आओ ले जाओ, आओ आओ, नहीं अभी नहीं मिलेगा, आओ आओ, हर माल 10 रुपया 10 रुपया, आओ आओ, लुट गया, आओ जल्दी आओ, हर माल 10 रुपया 10 रुपया, आओ ले जाओ, देखो कितने अच्छे अच्छे खिलौना है। चलो अभी सुबह से बोनी नहीं हुई है, चलो क्या करूं, चलो तभी सो ही लेता हूँ। इतना सारा खिलौने, हमको तो एम्बुलेंस चाहिए। हमको थाल चाहिए। बाबा क्या है? हमको एक थाल दे हमको दीजिए। एक एम्बुलेंस। अरे ये थार 10 रुपए की है, दे दीजिए बाबा। और ये एम्बुलेंस भी 10 रुपए की है। थार किसे चाहिए? हमको लीजिए, और एम्बुलेंस तुम्हें लीजिए। इसमें केक भी खुलता है, बहुत अच्छा है ये। वो अच्छा लग रहा है। वेला जाओ। अरे रुको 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 रुको, ये क्या चुराए हो? चलो कमीने इन्हें रखो। अरे ये खिलौना कहाँ ले जा रहे हो? हमारा खिलौना चल रखो, उसको भी रखो, चलो रखो, भागो यहाँ से भागो। तुम चोर हो, उसको भी लाओ। जाओ भागो तुम लोग। ये तो फूल। अब बच गया, नहीं अभी मेरे सारे खिलौना चोरी हो जाते हैं। चलो बाबा, तो क्या है, चलो उसका पूरा खिलौना चुरा लेते हैं। चलो चलते हैं। चलिए। थोड़ा दिखाओ। पापा सो रहा है। हाँ अरे पकड़ो पकड़ो पकड़ो, इन्हें हमारे सारा खिलौना चुरा लिया। पकड़ो पकड़ो पकड़ो। अब क्या करें, सारा खिलौना चोरी हो गया। भगवान मेरे सारे खिलौना चोरी हो गए। अब मैं क्या करूं, मेरा खिलौना कौन हेरवाएगा? अरे ये तो समर रो रहा है, चलो देखते हैं। अरे ये क्या, इसके दुकान पे देखो खिलौने तो बिखरे हुए पड़े हैं। कहीं ये तो नहीं कि इस बार फिर से इसकी दुकान पर चोर आए हों। एक काम करते हैं, चलो इसके पास चलते हैं और इससे पूछते हैं कि आखिर ये रो क्यों रहा है। अरे समर क्या हुआ, तुम रो क्यों रहे हो? मेरे सारे खिलौना चोरी हो गए। अरे ये कब हो गया, चोर आए थे क्या? हाँ आए थे। अरे ये क्या दोस्तों, देखो इसकी दुकान में तो फिर से आज चोरी हो गई। चलो आज फिर से इसकी मदद करते हैं और चोर को पकड़ते हैं। देखते हैं कि आज चोर इसके सारे खिलौनों को चुरा कर कहाँ रखा है। चलो देखते हैं। समर चलो तुम मेरे साथ, देखते हैं कि तुम्हारे खिलौनों को चोर कहाँ चुरा कर रखा है। चलो देखते हैं कि आखिर चोर ने इसके खिलौनों को कहाँ चुरा कर रखा है। अरे ये तो अरे वही ये लोग चोर कौन है? अरे ये तो वही चोर है। अरे ये अरे तो मेरे ही भाग सब गए। अरे ये खिलौने देखो हैं। बच्चों, वाह देखिए, ये देखो तो यहाँ पर मेरे कितने खिलौने ढेर सारे हैं। खिलौने। अरे इधर दिखाओ, ये तुम्हारे ही जी, खिलौने जी, हैं। जी हमारी है। अरे वाह देखो यहाँ पर तो एक झोला भी है, बास्केट। वाह इसे उठा लो। ये किसका ये है? तो मेरा ही झोला है। अरे तुम्हारा ही चलो है। सारे खिलौने भर लेता हूँ जल्दी जल्दी, नहीं फिर से चोर आ चलो जाएंगे। जल्दी जल्दी से इन सभी खिलौनों को उठाकर रख लो, नहीं तो फिर से चोर आ जाएंगे। देखो दोस्तों यहाँ पर कितने ढेर सारे खिलौने हैं। वाह
चोर ने दुकान से चोरी कर कर सारे खिलौनों को यहाँ पर फेंक दिया है। ये तो सारे मेरे ही खिलौने हैं। वाह, ये देखो। चलो अच्छा हुआ कि हमें सारे खिलौने मिल चुके हैं और चोर भी यहाँ से भाग चुके हैं। अरे दिखाओ, ये क्या है? ये तो गाड़ी है। वाह, ये देखो लोडर भी है। वाह, चलो इसे जल्दी जल्दी से रख लो। जल्दी से चलो भर लेता हूँ। अरे ये देखो, अभी यहाँ पर भी है। यहाँ तो एक ट्रक है, इसे भी उठाकर रख लो। यही खिलौने हैं। अरे यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी कुछ है। देखो यहाँ पर क्या है? थार है। अरे ये तो। वाह, ये देखो, ये तो एक थार है। देखो देखो, और भी बहुत खिलौने होंगे। वाह, ये देखो, ये कौन सी गाड़ी है? ये एम्बुलेंस है। वाह, चलो इसे भी जल्दी से रख लो। अरे और ये तो देखो, थार ये तो है। बड़ी थार है, 4x4। वाह, देखो और भी क्या है? वाह, ये क्या है? ये रथ है। वाह, ये तो एक रथ है। देखो, इसमें रेड कलर का घोड़ा भी लगा है। वाह, रेड कलर का घोड़ा भी है। चलो इसे भी रख लो। चलो। और देखो, ये क्या है? शायद यहाँ पर भी कुछ है। अरे तो वाह, ट्रैक्टर ये है, वो देखो। लकड़ी भी लादा है। वाह, ये तो एक ट्रैक्टर है। चलो, तुम्हारे सारे खिलौने मिल चुके हैं। हाँ, मैं खुश हूँ। चलो दोस्तों, देखो इसके सारे खिलौने मिल चुके हैं। चलो अब तुम घर जाओ। बाय बाय दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना।